हरे कृष्णा, राम राम। मैं हूँ हनी और आप देख रहे हैं स्वीट हनीज़। मैं आज आपको ऐसी रेसिपी बताने जा रही हूँ जो कि होममेड कफ सिरप है, जो आजकल के मौसम के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। जो है सिर्फ 3-4 इंग्रेडिएंट से बन के तैयार हो जाती है। एक तो प्लस इससे बच्चों को नींद भी नहीं आती है कफ सिरप से, क्योंकि आजकल सुबह आप देखेंगे कि ठंड हो रही है, दोपहर में गर्मी हो जाती है, शाम तक फिर बारिश हो जाती है। तो तीनों मौसम हम एक साथ ही देख रहे हैं। ऐसे में बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम हो सकता है। इसको सिर्फ बड़े भी ले सकते हैं, छोटे ही नहीं बड़े भी ले सकते हैं। इससे नींद भी नहीं आती है बच्चों को और जल्दी से जल्दी ठीक हो जाते हैं। तो ये सिरप आपको 3 दिन तो देना ही रहेगा। तो आइए हम देखते हैं कैसे बनता है। तो होममेड कप सिरप बनाने के लिए हमें चाहिए एक चाय बनाने वाला पैन, और उसमें मैंने डाला है 1 गिलास पानी। में डालना है 1 से 2 इंच अदरक का टुकड़ा। इसको आप कुचल के या फिर घिस के भी डाल सकते हैं। ये गर्म हो रहा है, ये अदरक पूरी तरह से चल दिया है हमने। अब हम इसको इसमें डाल देंगे। ये देखिए, इसको हमको बॉईल होने देना है। अब इसमें डालना है 2 चम्मच 2 चम्मच गुड़ पाउडर। अगर आपके पास गुड़ पाउडर नहीं है तो आप गुड़ की 1 से 1.5 इंच की डली भी डाल सकते हैं। मेरे पास एक गुड़ पाउडर है तो मैं वो डाल रही हूँ 2 चम्मच। अब हमें इसमें डालना है 1/4 या हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। 8 से 10 तुलसी के पत्ते। जब भी तुलसी तोड़ें या आप किसी चीज़ में तुलसी डालें तो ये तुलसी का मंत्र और तुलसी के 8 नाम ज़रूर बोलें। इससे तुलसी माता प्रसन्न होती हैं। वृंदावनी विश्व पावनी विश्व पूजिता, नंदनी पुष्पसारा च तुलसी कृष्ण जीवनी। हमने इसमें तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं बस। अब और हमें उसमें कुछ नहीं डालना है। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हैं तो इसमें एक पिंच काली मिर्च के दाने डाल सकते हैं या पिसी हुई काली मिर्च डाल सकते हैं, बट बच्चों के लिए इतना काफ़ी है। 4 इंग्रेडिएंट से बन के तैयार हो जाता है। हमें तब तक बॉईल करना है इसको जब तक कि ये आधा ना रह जाए। इसमें हमने अदरक डाली है जो कि एंटी बैक्टीरियल है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज़ हैं जिसमें। और अदरक के साथ साथ इसमें हमने गुड़ डाला है, जिसमें एक तो मिठास आती है जो बच्चे पी लेते हैं आराम से, प्लस इसमें आयरन कंटेंट होता है, विटामिन सी होता है गुड़ में। और साथ ही हमने इसमें हल्दी डाली है। जो हल्दी होती है वो तो अपने आप में ही एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ है, एंटी एलर्जिक है। और इसमें और भी काफ़ी सारे गुण होते हैं जो सबको पता होते हैं आजकल। और तुलसी है जो कि गले के लिए बहुत अच्छी है। तो ये चारों इंग्रेडिएंट्स मिलके एक कफ सिरप तैयार हो जाता है हमारा। जब ये आधा हो जाएगा तब हम इसको छान लेंगे। ये देखिए, हमने इसको छान लिया है और ये ऐसा बन के तैयार हुआ है। किसी चीनी के बर्तन में या कांच के बर्तन में आप इसे छानें, और जैसे ही ये ठंडा हो जाए पूरी तरह से, तब आप इसमें 1 चम्मच शहद यानी कि हनी डाल करके इसको रख दें ठंडा होने के बाद में। और सुबह और रात को सोने से पहले अपने बच्चों को 1-1 चम्मच दे दें। अगर 2 साल से छोटे बच्चे हैं तो उन्हें सिर्फ रात को 1 चम्मच ही दें। आइए अब इसको हम भोग लगाते हैं। कोई भी नई चीज़ बनाने से पहले हम भगवान को भोग लगाते हैं, तो हम वही कर रहे हैं। भगवान को भोग लगा के और फिर ही देंगे। महाप्रसादे गोविंद